एक हरे भरे जंगल में नन्ही चिड़िया रहती थी। वो हर सुबह मीठा गाना गाकर सबको खुश करती। एक दिन तेज आंधी आई और उसका घोंसला टूट गया। चिड़िया डर गई पर हिम्मत नहीं हारी। उसने पेड़ उड़कर तिनके इकट्ठा किए। जंगल के दूसरे पक्षियों ने भी उसकी मदद की। थोड़ी ही देर में नया घोंसला बन गया। चिड़िया ने सबका धन्यवाद किया और पहले से भी मधुर गीत गाने लगी। उस दिन जंगल ने सीखा कि मेहनत और एकता से हर मुश्किल आसान हो जाती है।